हेलो दोस्तों, यूपी पीसीएल ऑफिस असिस्टेंट पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट में आपका रिटन एग्ज़ाम था और पार्ट सेकंड में टाइपिंग है। मैं पार्ट सेकंड के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बना रहा हूँ। पार्ट सेकंड में आपकी ऑफलाइन टाइपिंग होगी, क्योंकि 2014, 13 और 12 में कुछ पोस्टें यूपी पीसीएल से निकली थी जो ऑफिस असिस्टेंट की थी। उसमें ऑफलाइन टाइपिंग थी। बाकी जो ऑफलाइन टाइपिंग है वो ऑनलाइन से थोड़ी टफ होती है, क्योंकि इसमें आपको एक पेपर दे दिया जाएगा जो आपको टाइप करके कंप्यूटर पर टाइप करना पड़ेगा। तो थोड़ा टफ होती है, मगर हिंदी की जो टाइपिंग है पहले 40 थी मगर अब 30 कर दी गई है। और इसी तरह इंग्लिश में आपको 35 वर्ड प्रति मिनट से टाइप करना पड़ेगा, जिसमें आपको 20 नंबर मिलेंगे। इंग्लिश कोई कंपल्सरी टाइपिंग नहीं है, परंतु 20 नंबर आपकी पोस्ट पक्की कर देंगे। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो ऑफलाइन टाइपिंग होगी वो शायद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे हो। और मैं आपको एक मोटिवेशन देना चाहूँगा, जो टाइपिंग होगी वो MS वर्ड पर होगी। सो आप अभी से लग जाइए, क्योंकि जो टाइपिंग हिंदी की है वो बहुत थोड़ी हार्ड रहेगी, मतलब थोड़ी सी ऑनलाइन से टफ हो। तो ये नामुमकिन तो नहीं है, मगर थोड़ा आपको प्रैक्टिस ज़रूर करनी पड़ेगी। और इंग्लिश में अगर आप 35 की टाइपिंग निकाल ले जाते हैं तो 20 नंबर आपको मिल जाएंगे, जो आपकी पोस्ट पक्की कर देंगे। सो दोस्तों, मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि सभी सफल हों। और यूपी पीसीएल बहुत सालों बाद ऐसी वैकेंसियाँ निकली जिसमें अब 2200 पद खाली हैं। सो आपको बस अब टाइपिंग पर ध्यान देना है और अभी से लग जाएं। सो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और होली की हार्दिक शुभकामनाएं।